गुड मॉर्निंग किड्स। तो हमने कौन सा वॉवल स्टार्ट किया था कल? ओ यस, वी स्टार्टेड विद ओ वॉवल और हमने उसकी 2 वर्ड फैमिलीज की थी। कौन सी 2 वर्ड फैमिलीज की थी? ऑड और ऑग। आज हम कौन सी 2 वर्ड फैमिलीज करेंगे? इसके नेक्स्ट वाला जो कि है ऑट और ऑग। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम ऑट वर्ड फैमिली से। अब आप सब बोलो ऑट ऑट। कौन से 2 साउंड आए? ऑट, ओ और ट। तो ओ और ट का साउंड मिला के बना है ऑट। ओ और टी का साउंड मिलाया हमने तो बना ऑट। ठीक है, चलो अब हम इस वर्ड फैमिली को डिफरेंट लेटर से ब्लेंड करते हैं। तो फर्स्ट लेटर है एच। व्हाट इज द साउंड ऑफ एच? एच का क्या साउंड होता है? ह। सो ह ऑट, हॉट मतलब गरम। देन हमारा नेक्स्ट लेटर है एन। एन का साउंड बोलो। एन का साउंड होता है न। सो न ऑट, नॉट। नॉट मतलब नहीं। देन लास्ट इज डी। डी का क्या साउंड होता है? ड। सो ड ऑट, डॉट। ओके, सो वी डिड द वर्ड फैमिली ऑफ ऑट। हमने अभी ऑट का वर्ड फैमिली किया। अब हम ऑट के बाद कौन सा वर्ड फैमिली करेंगे? ऑब, ऑब, ऑब। ठीक है, तो ओ और ब दोनों साउंड को मिला के बना है ऑब, ओ एंड बी का साउंड। ठीक है, चलो अब हम इसको भी डिफरेंट लेटर्स से ब्लेंड करके देखते हैं। तो फर्स्ट लेटर है आपका आर। व्हाट इज द साउंड ऑफ आर? र। सो र ऑब, रॉब। ओके, देन नेक्स्ट इज द लेटर J. Which letter is this? J. And what is the sound of J? J. J of job. ठीक है, and last letter is S. S का क्या साउंड होता है? So ऑब, सॉब। ठीक है, सॉब मतलब क्राई, रोना। ठीक है, तो हमने आज वर्ड फैमिली किया ऑट और ऑब का। ओके, अब हम ऑट और ऑब के वर्ड फैमिली को अपनी बुक्स में ट्राई करते हैं। ओके, सो यस्टरडे वी डिड द वर्ड फैमिली ऑफ ऑड एंड ऑग। कल हमने समझा था और वर्क किया था वर्ड फैमिली ऑड का और ऑग का। आज हमने समझा है वर्ड फैमिली ऑट का और ऑब का। समझा ना हमने अभी? तो हम उसका वर्क करते हैं अपनी बुक में ऑन शीट 16। शीट 16 पे करेंगे जिसमें हमने कल ऑग और ऑड किया था। चलो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट लेटर है सी। सी का साउंड होता है क। सो क ऑट, कॉट, क ऑट, कॉट। अब यहाँ पे कॉट आपका ना ऑलरेडी रिटन है एज एन एग्जाम्पल, आपको समझाने के लिए ऑलरेडी कॉट लिखा हुआ है। पर कॉट का मतलब क्या होता है? कॉट का मतलब होता है जो आपके बेबीज़ होते हैं, छोटे बेबीज़ होते हैं ना, उनको आप जिस बेड में सुलाते हो, जिनके साइड्स जो होते हैं वो कंपैरेटिवली ऊंचे होते हैं जिससे वो गिरे ना, तो बेबीज़ का जो बेड होता है उसे हम कॉट बोलते हैं। ठीक है, द नेक्स्ट लेटर इज डी। डी का साउंड होता है ड। सो ड ऑट,
डॉट, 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 डॉट क्या हुआ? दिस इज डॉट, ये हमने डॉट लगाया, ठीक है, ये डॉट हुआ। द नेक्स्ट लेटर इज एच, एच का साउंड होता है ह, हॉट, हॉट, हॉट मतलब गरम। देन एन, एन का साउंड होता है न, सो नॉट, नॉट, नॉट मतलब नहीं। द लास्ट लेटर इज पी, पी का साउंड होता है प, पॉट, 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 ठीक है। अभी क्या पॉट क्या हुआ? पॉट जिसमें आपकी मम्मी, कोई भी कंटेनर जिसमें आपकी मम्मा कुक करती है ना, उसको हम पॉट बोलेंगे, ठीक है। एंड पॉट कैन बी ऑल्सो फ्लावर पॉट ऑल्सो, ठीक है। पॉट फ्लावर पॉट भी हो सकता है, या फिर जिसमें आपकी मम्मा कुक करती हैं, जिस कंटेनर में खाना बनाती हैं, उसको भी हम पॉट बोल सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड फैमिली हम करते हैं ऑब का। सो सी, सी का साउंड होता है क, सी का साउंड होता है क। सो क ऑब, कॉब, यहाँ लिख देंगे कॉब। कॉब क्या होता है? जो आप मेज़ खाते हो ना, मक्का जिसे बोलते हैं, मक्का जो खाते हो उसके अंदर जो एक लास्ट का जो पार्ट बच जाता है, सबसे अंदर का जो वुडी पार्ट होता है, जिस पे सारे मेज़ के जो दाने वो लगे होते हैं, वो जो अंदर वाला हार्ड वाला पार्ट होता है उसको हम कॉब बोलते हैं, ठीक है। जो मेज़ का सबसे अंदर वाला वुडी सा पार्ट होता है, हार्ड वाला, उसको हम कॉब बोलते हैं। चलो नेक्स्ट लेटर है जे, जे का साउंड होता है ज। सो जॉब, जॉब मतलब वर्क, काम। नेक्स्ट लेटर है एम, एम का साउंड होता है म। सो मॉब, मॉब, मॉब मतलब लोगों का झुंड, ठीक है। बहुत सारी गैदरिंग पीपल की, लोगों का बहुत सारा झुंड। देन आर, आर का साउंड होता है र, रॉब, रॉब। कोई भी गुंडा अगर आपसे सामान छीनता है उसे हम बोलते हैं रॉब, ठीक है। देन एस, एस का साउंड होता है स, ऑब, सॉब, सॉब मतलब रोना, ठीक है। तो हमने अभी ऑट और ऑब का भी वर्ड फैमिली अपने बुक में किया, ठीक है। अब आपको ये सारे अच्छे से वर्क करना है, इनका साउंड बोल बोल के वर्क करना है, ठीक है।